सब्सक्राइब करें बीइंग फूडी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए मेरी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फूडीज, कैसे हो आप सब। आपका फिर से स्वागत है आपके बीइंग फूडी चैनल में। और आज का चैलेंज है नो थंब ईटिंग चैलेंज। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे हाथ पूरे थंब टेप से हमने बांध दिए हैं। सिर्फ 4 उंगलियां काम करेगी। और जैसे यहाँ पर आइटम है, कुरकुरे है, डार्क फैंटेसी है, ओरियो है, चिक्की है और एक डेयरी मिल्क है। मेरे पास 5 आइटम, निशान के पास 5 आइटम। और ये आइटम एक एक करके खाना है। एक प्रकार से निशान पर मेरी 5 ईटिंग सीरीज है। 1 2 3 4 5। अब इसमें से स्कोर डिवाइड हो गए। जो 3 जीता वो पूरी सीरीज देखते हैं किसको कितने पॉइंट्स मिलते हैं। अब देखते हैं। तो अब सबसे पहले हम खाएंगे डेयरी मिल्क। इस चैलेंज का जीता हूँ मैं। मुझे 1 पॉइंट मिलता है। मैंने सबसे पहले डेयरी मिल्क खत्म कर दी। दूसरे चैलेंज की बारी आती है। दूसरा चैलेंज लेते हैं। कुरकुरे खाते हैं। एक हो गया है, ये दूसरा है कुरकुरे। तो चैलेंज स्टार्ट करते हैं। 3 2 1 go। इसका फुल क्या पहले है। इस चैलेंज के विजेता मैं। एक पॉइंट हो गए दोनों के बराबर। अभी ओरियो खाते हैं।
गो। पॉइंट्स है मेरे 2, निशान के 1। तो अभी दोस्तों इस चैलेंज का विजेता हूँ मैं। मेरे हो गए 2 पॉइंट, निशान का है 1। 3 चैलेंज कंप्लीट हो चुके हैं। अभी आएगा 4th चैलेंज। तो अभी क्या करते हैं, खाएंगे चिक्की, देखना ना चिक्की, बिना चिक्की। तो चैलेंज स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 गो। स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 गो। तो गाइस आज के चैलेंज का विजेता हूँ मैं। तो आज अपने पनिशमेंट भी नहीं आया। पनिशमेंट में वो कॉस्टली थे टुकड़े करना है। तो दोस्तों इस प्रकार से सीरीज खत्म होती है। 5 मैच की सीरीज थी जिसमें से निशान 3 जीता
और ऐसे ही